So guys, welcome back once again to the session of PIB 24/7 and a very good morning to all of you. I am Manish Mishra and in this session I will bring to you 5 important questions from the PIB news. Guys, this series is beneficial for various government exams like RBI, ESI section, it is important, NABARD, it is important. For some state PSC exam, it is also important. Okay, so let's start with the session. But before we begin, do subscribe to our channel and press the bell icon, or you can also join our Telegram group for daily quiz. इस पे daily quiz आते हैं, जल्दी से join कर लो, काफी beneficial है काफी सारे exams के लिए. Okay, and these are the 4 topics that we are going to discuss today. So there is an MOU that has been signed between Ministry of Ayush and Ministry of Women and Child Development. इन दोनों ministry के बीच में एक MOU sign हुआ है for combating the malnutrition. This is very important MOU. Next, we will discuss about the data released by Ministry of Health and Family Welfare regarding the HIV or AIDS patients in India. Basically, एक reply Dr. Harshvardhan ने दिया है in the Parliament regarding a question about the HIV or AIDS patient in India. And there is one Spice portal, Spice Plus portal, जो कि लॉन्च किया गया है by the Ministry of Corporate Affairs. And finally, we will discuss about the steps that is taken by the government to double the income of farmers. Okay, so these are the 4 important topics that we are going to discuss today. So first of all, let's move on to question number 1. So recently an MOU has been signed between the Ministry of Ayush and Ministry of Women and Child Development for controlling the malnutrition. Which of the following is incorrect regarding the MOU? Inme se kya incorrect hai regarding that MOU jo ki sign kiya gaya hai in dono ministries ke beech mein. Okay, so let us first discuss what is the news. So recently this MOU has been signed between these 2 ministries, and for what? For controlling malnutrition as a part of Poshan Abhiyan. So guys, isme kya hai, phase 1 mein bhi question pucha ja sakta hai ki ek MOU sign hua tha between Ministry of Ayush and Ministry of Women and Child Development. To us MOU ka purpose kya tha? So remember, the purpose is for controlling the malnutrition. Okay, and these are some key points. So isme 2 specific areas hai jisme cooperation hoga between these 2 ministries. Number 1 is the integration of Ayush into Poshan Abhiyan. जो हमारा पोषण अभियान है उसमें इंटीग्रेशन किया जाएगा ऑफ द आयुष सेक्टर एंड ऑल्सो द कंट्रोल ऑफ मैल न्यूट्रिशन थ्रू द प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस ऑफ आयुष हेल्थ सेक्टर. ओके, आयुर्वेदा, योगा एंड अदर आयुष सिस्टम, जितने भी आयुष के सिस्टम्स हैं उनकी मदद से मैल न्यूट्रिशन को कर्व किया जाएगा, उसको कंट्रोल किया जाएगा इन दिस एमओयू. ओके, and these are some other key points. So there will be a poshan vatika, ek poshan vatika banayi jayegi, and yoga programs conduct kiye jayenge kahan pe, anganwadi centers mein. Okay, so poshan vatika will be developed and yoga programs will be conducted at the anganwadi center. Ayush helpline center ka provision hai, and jo anganwadi workers hai they will be designated as dhatri. Okay, they will be designated as what? Dhatri, and dhatri stands for dedicated health activist to replenish the innutrition. All right, dedicated health activist to replenish the innutrition. This question guys can be asked in your exam. Dhatri ke sath aur bhi kai options diye ja sakte hain, and ye pucha ja sakta hai ki in the recently signed MOU anganwadi worker ko workers ko kya designation di gayi hai. So they have been designated as dhatri, and there is an hashtag also, hashtag ayush for anganwadi, for generating awareness about the activities on the digital media. Okay, and now let's talk about the ayush sector. jo hamare desh ka ayush sector hai uske bare mein baat kar lete hain. So you aapne ministry of ayush ke bare mein zarur suna hoga, which is headed by Mr. Shripad Yesso Nayak. His lok sabha constituency is north goa. So ye jo ayush ministry hai kab bani thi? So it was established in the year 2014. ye keval 2014 mein recently banayi gayi hai, zyada purani ministry nahi hai. And according to CII, confederation of Indian industry, ayush sector is expected to grow to $15 billion by the end of 2020. Okay, करंटली ये 10-12 बिलियन के आसपास है जैसे उन्होंने बताया है, बट अभी भी ये एक्सपेक्टेशन रखा गया है दैट इट विल ग्रो टू $15 billion बाय द एंड ऑफ 2020. इस सेक्टर में 100% FDI अलाउड है, कोई भी इसमें रेस्ट्रिक्शंस नहीं है बाय द गवर्नमेंट, कोई भी आ सकता है, कोई भी इन्वेस्ट कर सकता है. सो 100% FDI इज अलाउड इन दिस सेक्टर, एंड देयर इज वन नेशनल आयुष मिशन दैट वाज लॉन्च्ड इन द 2014. और इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था, जो हमारा आयुष सेक्टर है उसको स्प्रेड करना और जो आयुष से रिलेटेड हेल्थ केयर फैसिलिटीज है वो प्रोवाइड कराना टू द सिटीजंस ऑफ इंडिया. ओके, विद द बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ प्रमोटिंग आयुष मेडिकल सिस्टम थ्रू कॉस्ट इफेक्टिव सर्विसेज. ऑलराइट, एंड आप सबने सुना होगा, अभी हमने रिसेंटली पढ़ा भी था दैट देयर इज एन इंस्टीट्यूट ऑफ टीचिंग एंड रिसर्च इन आयुर्वेदा दैट विल बी द फर्स्ट इंस्टीट्यूट ऑफ नॉट एमिनेंस, दिस इज इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस. राइट,
इट विल बी द फर्स्ट इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस इन द आयुष सेक्टर. ओके, एमिनेंस नहीं है यहाँ पे, इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस होगा ये, राइट. ये अभी हमने रिसेंटली पीआईबी में पढ़ा था. एंड अदर देन दिस, दीज आर ऑल द डेज. आयुष स्टैंड फॉर वॉट? आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा एंड होम्योपैथी. ओके, सो ये पांचों के अलग अलग डेज है. सो आयुर्वेदा डे एवरी ईयर इज ऑब्जर्व ऑन द धनवंतरी जयंती. धनवंतरी जयंती इज वॉट? धनतेरस, जो दिवाली से दो दिन पहले आते हैं, जिसमें हम लोग बर्तन खरीदते हैं, राइट. सो ये धनतेरस के दिन आयुर्वेदा डे होता है. एंड वाई धनतेरस के दिन? बिकॉज इट इज द जयंती ऑफ गॉड धनवंतरी. धनवंतरी इज द हिंदू मैथोलॉजिकल गॉड हु इज ऑल्सो नोन एज द गॉड ऑफ मेडिसिन. ओके, he is the god of medicines as per the hindu mythology. so that is why ayurveda day is observed on the dhanvantri day, dhanvantri jayanti. and also according to the puranas, dhanvantri is the god of ayurveda. according to puranas, dhanvantri is the god of ayurveda. all right, so that is why ayurveda day is on dhanvantri jayanti and that is on dhanteras. all right, international yoga day, we all know 21st june. world unani day is on february 11th. that is the birthday of hakim ajmal khan. ये शायद आप लोगों ने पहली बार सुना होगा. हकीम अजमल खान का बर्थडे होता है 11 फरवरी को. दैट इज ऑब्जर्व्ड एज वर्ल्ड यूनानी डे. एंड हु ही वाज? ही वाज एन इंडियन यूनानी फिजिशियन एंड आल्सो सोशल रिफॉर्मर, राइट. एंड नेशनल सिद्धा डे, बर्थडे ऑफ अगत्यार. नाउ हु वाज ही? अगत्यार कौन थे? सो ही वाज द फादर ऑफ, ही इज नोन एज द फादर ऑफ सिद्धा मेडिसिन. उन्होंने सिद्धा मेडिसिन की शुरुआत करी थी. एंड अगत्यार का जो बर्थडे होता है उस दिन नेशनल सिद्धा डे मनाया जाता है. एंड दिस ईयर तो इन द ईयर 2020 इट वाज ऑन 13th January 2020. ये फिक्स नहीं होता, रिमेंबर दिस. 13 जनवरी जो है ये डेट फिक्स नहीं है. एक मंथ होता है एज पर द तमिल कैलेंडर. दैट इज लाई दैट लाइज बिटवीन मिड डिसंबर टू मिड जनवरी. ऑलराइट, मिड डिसंबर टू मिड जनवरी एक मंथ होता है. जैसे कि हिंदू कैलेंडर्स में होता है, उसी तरीके से तमिल कैलेंडर्स में एक मंथ होता है. उसी मंथ के किसी एक पर्टिकुलर तिथि में अगत्यार का बर्थडे होता है. दैट डे इज सेलिब्रेटेड एज द नेशनल सिद्धा डे, राइट. एंड वर्ल्ड होम्योपैथी डे, वी ऑल नो 10th ऑफ अप्रैल, बर्थडे ऑफ डॉक्टर सैमुअल हैनमैन, हु इज आल्सो नोन एज द फाउंडर ऑफ होम्योपैथी. ओके, सो दीज आर द 5 डेज. ये फेज 1 में आपसे कभी भी पूछा जा सकता है. सो दीज आर इंपॉर्टेंट. ओके, नाउ लेट्स मूव बैक टू द क्वेश्चन. सो द क्वेश्चन इज, विच ऑफ द फॉलोइंग इज इनकरेक्ट रिगार्डिंग द एमओयू? इनमें से क्या इनकरेक्ट है? सो द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द एमओयू इज द इंटीग्रेशन ऑफ आयुष इनटू पोषण अभियान. दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. डेवलपमेंट ऑफ पोषण बाग, दैट इज नॉट पोषण बाग. क्या वो पोषण बाग था? दैट वॉज पोषण वाटिका. ओके, सो दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. द आंगनवाड़ी वर्कर विल बी डेजिग्नेटेड एज धात्री. दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट. सो वी हैव टू फाइंड द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. देयरफॉर ऑप्शन बी, ओनली 2 विल बी द करेक्ट आंसर. एंड नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, सो क्वेश्चन नंबर 2 इज अबाउट द स्टेटस ऑफ HIV AIDS इन इंडिया इन 2019, जिसका डेटा भी, जिसके क्वेश्चन के रिप्लाई में जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर उन्होंने एक आंसर दिया था. सो लेट अस डिस्कस अबाउट द आंसर कि क्या जवाब आया है फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. ओके, सो ये कुछ डेटा है जो कि प्रोवाइड किया गया था बाय द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. एंड अकॉर्डिंग टू दैट डेटा, सो एज पर द लेटेस्ट HIV एस्टिमेट रिपोर्ट ऑफ 2019 में इंडिया के अंदर 23.4 लाख पीपल ऐसे थे विच आर लिविंग विद HIV/AIDS. ओके, 2019 में In India, there were 23.49 people who are living with HIV or AIDS. Okay, and estimated annual new HIV infections declined by 37% from 2010 and 2019. 2010 से 2019 के बीच में जो new infections की rate है वो कितनी कम हुई है? 37%. Okay, this is very important data, guys. And there are no dedicated hospitals for the treatment of HIV/AIDS in India, but As on July 2020, there are 570 antiretroviral treatment centers and 1264 link ART centers. So, ये data आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है. Just remember कि there are no dedicated hospitals for HIV/AIDS in our country. और ये इसके अलावा कुछ antiretroviral treatment centers ज़रूर हैं, but कोई dedicated hospital हमारे देश में नहीं है. And according to this data, maximum number of cases 2009 में HIV/AIDS के कहाँ पे हैं? आंध्र प्रदेश में. And minimum कहाँ पे हैं? सिक्किम में. Okay? सिक्किम की कैपिटल गाइस है गैंगटॉक. चीफ मिनिस्टर इज प्रेम सिंह तमांग. प्रेम सिंह तमांग इज द चीफ मिनिस्टर. एंड हु इज दिस प्रेम सिंह तमांग? इज आल्सो नोन एज पीएस गोले. रिमेंबर दिस, पीएस गोले. गवर्नर इज मिस्टर गंगा प्रसाद. गंगा प्रसाद इज द गवर्नर. एंड रिमेंबर 100th एयरपोर्ट ऑफ इंडिया वॉज पैक्योंग एयरपोर्ट विच वॉज इन सिक्किम, विच इज इन सिक्किम. एंड एवरी ईयर 16th May
16th मई को सिक्किम का क्या होता है, स्टेटहुड डे होता है. ओके, सो दीज आर सम बेसिक फैक्ट्स अबाउट द सिक्किम. एंड अकॉर्डिंग टू द डेटा गिवन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर, दीज आर द थ्री मेजर कॉजेस ऑफ एचआईवी एड्स इन इंडिया. एंड व्हाट आर दीज? अनप्रोटेक्टेड हेट्रोसेक्सुअल बिहेवियर, अनप्रोटेक्टेड होमोसेक्सुअल बिहेवियर एंड अनसेफ इंजेक्टिंग ड्रग यूज बिहेवियर. दीज आर द थ्री मेजर कॉजेज इन इंडिया ऑफ एचआईवी एड्स. एंड अब कुछ स्टेप्स भी लिए गए होंगे ऑब्वियसली बाय द गवर्नमेंट टू कॉम्बैट द एचआईवी एड्स. वो कुछ स्टेप्स हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए, स्पेशली इफ यू टॉक अबाउट आरबीआई ग्रेड बी ईएसआई सेक्शन. उसमें से इनमें से कोई भी क्वेश्चन कभी भी पूछा जा सकता है. ठीक है कि ये करंट अफेयर्स का पार्ट नहीं है, बट यस ये स्टैटिक पोर्शन में जरूर पूछा जा सकता है आप लोगों से. ओके, सो देयर इज अ नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम दैट वाज लॉन्च्ड इन 1992, वे बैक इन 1992, बट दैट टाइम इट वाज एनएसीपी फेज वन. बट नाउ अभी क्या चल रहा है, एनएसीपी फेज फोर चल रहा है. ठीक है, करंटली एनएसीपी फेज फोर इज गोइंग ऑन विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ रिड्यूसिंग न्यू इन्फेक्शंस बाय 50%. 50% कम करना है. एंड 50% किसके कंपैरिजन में करना है? इन कंपैरिजन ऑफ एनएसीपी 3, जिसका बेसलाइन ईयर कितना है, 2007. ओके, एंड नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान टू कंट्रोल एचआईवी एड्स 2017 to 24. इसमें दो अलग अलग टारगेट्स बनाए गए थे. एक बनाया गया था फॉर द ईयर 2020 और एक बनाया गया था फॉर द ईयर 2024. सो बाय द ईयर 2020 वी हैव टू रिड्यूस इन्फेक्शन, न्यू इन्फेक्शन केसेस बाय 75%. 75% रिडक्शन हमें चाहिए नए केसेस में बाय द एंड ऑफ 2020. देयर इज अ 90-90-90 स्ट्रेटजी दैट इज टू बी अडॉप्टेड. एंड आई होप 90-90-90 स्ट्रेटजी के बारे में आप सब जानते हैं. व्हाट इज दिस? सो 90% ऑफ द पीपल हु आर लिविंग विद एचआईवी नो देयर स्टेटस. 90% who know their status are receiving the treatment. 90% of those who are receiving their treatment are having effective viral load suppression. Okay, so this is the meaning of 90-90-90. I hope ये clear है. 90% of the people who are living with HIV know their status. 90% of those who know their status are receiving the treatment. And 90% of those who are receiving the treatment are getting the effective viral load suppression. Okay. And elimination of mother to child transmission of HIV and elimination of stigma and discrimination that is related to HIV AIDS. हम सबको पता है कि सोसाइटी में HIV और AIDS के पेशेंट के साथ काफी ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, उसको हमें एलिमिनेट करना है बाय द ईयर 2020. ओके, सो दीज आर द टारगेट्स बाय द ईयर 2020. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द टारगेट्स दैट इज टू बी अचीव बाय 2024. सो वी हैव टू रिड्यूस द न्यू HIV इन्फेक्शंस बाय 80%, 80% कम करने हैं. एंड वो जो 90-90-90 स्ट्रेटेजी थी वो कितनी हो जाएगी, 95-95-95. ओके, दैट इज 95-95-95 स्ट्रेटेजी. मतलब 95% ऑफ दोज हु आर एचआईवी पॉजिटिव नो देयर स्टेटस, 95% ऑफ दोज हु नो देयर स्टेटस आर ऑन द ट्रीटमेंट, एंड 95% ऑफ दोज हु आर ऑन द ट्रीटमेंट एक्सपीरियंस इफेक्टिव वायरल लोड सप्रेशन. ओके, सो दीज आर द टारगेट्स दैट वी हैव टू अचीव बाय 2024 एज पर द नेशनल स्ट्रेटेजिक प्लान 2017-24. एंड देन वी हैव टू अदर प्रोजेक्ट्स ऑल्सो. मिशन संपर्क. मिशन संपर्क क्या है? मिशन संपर्क वो है उन लोगों को ट्रेस करना जो कि छूट गए हैं, एंड उनको प्रोवाइड कराना क्या, एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी. सो टू ट्रेस दोज हु आर लेफ्ट टू फॉलो अप एंड नीड टू बी ब्रॉट अंडर द एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी इज द मिशन संपर्क. एंड वॉट इज दिस प्रोजेक्ट सनराइज? दैट इज फॉर द प्रिवेंशन ऑफ एड्स इन द 8 नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट. जितने भी हमारे 8 नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहां पे एड्स को खत्म करने के लिए दिस प्रोजेक्ट सनराइज वाज लॉन्च बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ओके, एंड देयर इज वन नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन गाइस दैट वाज एस्टैब्लिश्ड इन द ईयर 1992. और जितने भी एड्स से रिलेटेड प्रोग्राम हमारे देश में चलते हैं दैट इज टू बी कंट्रोल्ड बाय दिस ऑर्गेनाइजेशन, एंड इट वर्क्स अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर दैट इज हेडेड बाय डॉक्टर हर्षवर्धन. एंड अकॉर्डिंग टू WHO 2019 में जो ग्लोबल स्टेटस है HIV एड्स का, उसके अकॉर्डिंग 38 मिलियन पीपल आर लिविंग विद HIV और एड्स इन दिस वर्ल्ड. पूरी दुनिया में 38 मिलियन लोग ऐसे हैं जो कि HIV एड्स के साथ जिंदा हैं आज भी. 6,90,000 पीपल हैं जो कि इलनेस की वजह से मर गए दैट इज रिलेटेड टू HIV एड्स, एंड 1.7 मिलियन न्यू इन्फेक्शंस थे इन द ईयर 2019. सो हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा गाइस, बिकॉज 38 मिलियन पीपल इज अ वेरी बिग नंबर. ओके, सो पूरी दुनिया को, दुनिया के जितने भी देश हैं सभी को साथ में आना पड़ेगा और कुछ ना कुछ इफेक्टिव स्टेप्स लेने पड़ेंगे टू रिड्यूस दिस infection. Okay, and now let's come back to question number 2 and 3. What is the question? So which of the following is are correct about the status of HIV AIDS in India as per the data released by the government? New HIV infections declined by 37%. Yes, this is absolutely correct.
there are no dedicated hospitals for the treatment of HIV AIDS patients. Yes, this is also correct. Maximum number of cases in 2019 was in Andhra Pradesh. This is also correct. So therefore, the correct answer, guys, will be what? Option E. All are correct will be the correct answer. And question number 3 is what? Which of the following is correct regarding the targets that is to be achieved under National Strategic Plan 2017-24 by 2020? So 75% reduction in new cases. Yes, this is absolutely correct. And 80% by the year 2024. 95% of those who are HIV positive in the country know their status. Nahi. Jo 95 wala jo target hai, that is for the year 2024. And by the year 2020, we have to achieve the target of 90-90-90. Alright. So therefore, ab jo humara statement 3 hoga, that is absolutely correct, because 90% of those who know their status are on treatment is given. Hai. This statement is correct. So therefore, guys, the correct answer should be what? Option C, only 1 and 3, because we have to find the correct statements. Okay. Now let's come back to the next news. So what is the next news? Let us see. Okay. So the next news, guys, is about the Spice Plus portal that was launched by MC. And remember one thing. This is Spice Plus portal. This has not recently launched. This was launched in February. Mein launch hua tha. But because this related news has come to Parliament, because the Ministry of Corporate Affairs has given an answer. About this portal, so this can be asked in your exam, alright. So Spice portal launched kiya gaya tha by Ministry of Corporate Affairs as the part of Ease of Doing Business initiatives of the Government of India. 2020 mein hi February ke month mein isko launch kiya gaya tha, okay. And these are the key features. So iske andar 10 services honge of the 3 ministries and departments. Ye 3 ministries ke naam aapko yaad rakhne. Number 1 is Ministry of Corporate Affairs, Ministry of Labour and Department of Revenue under the Ministry of Finance. Ye 3 ministries hai. और उनके कुछ डिपार्टमेंट्स हैं जिनके सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाएंगी थ्रू दिस पोर्टल, जिसका नाम है क्या, स्पाइस प्लस पोर्टल. और इसके अलावा कुछ बैंक्स भी हैं जो इनको कवर किया जाएगा अंडर दिस सर्विस. एंड दीज आर द 10 सर्विसेज गाइस. नेम रिजर्वेशन, इनकॉर्पोरेशन, डिन अलॉटमेंट, मैंडेटरी इश्यू ऑफ पैन, मैंडेटरी इश्यू ऑफ टैन, मैंडेटरी इश्यू ऑफ ईपीएफ और रजिस्ट्रेशन, मैंडेटरी इश्यू ऑफ ईएसआईसी रजिस्ट्रेशन, मैंडेटरी इश्यू ऑफ प्रोफेशन टैक्स रजिस्ट्रेशन इन महाराष्ट्र, mandatory opening of bank account for the company and allotment of GS10. So yeah, the services are that will be provided under the Spice Plus portal. Take a screenshot of this. Isme se obviously question to nahi aayega, but yes, aapko pata hona chahiye. But yahan se ye jo 3 ministries hai, inke naam aapko pata hone chahiye. Ye 3 ministries kaun kaun se 3 ministries hai jinke 10 services provide karai jati hai under the Spice portal. All right. So this is about this news. Now let's move on to the question. Which of the following portal was launched by the Ministry of Corporate Affairs as part of the Ease of Doing Business initiatives to offer 10 different services of 3 ministries? So the name of the portal, guys, is what? Spice Plus Portal. Option A, Spice Plus Portal is the correct answer to this question. Okay. And the last question for today. So what is the last question? Under whose chairmanship committee to double the farmers income was established by the Government of India? This is a static question. This is a static question because this committee was made in 2016. But yes, it can be asked in your exam, because recently Ministry of Agriculture and Farmers Welfare ने एक written reply submit किया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि हमने जो farmers हैं उनकी income को double करने के लिए क्या-क्या step लिए हैं, और एक committee बनाई गई थी इस बात को लेके कि क्या-क्या steps लिए जा सकते हैं for doubling the farmers income. उस committee का आपको नाम पूछा गया है. So let me tell you the answer first. The name of the committee, guys, is the chairperson of that committee is Mr. Ashok Dalwai. Okay, correct answer is what? Option C, Mr. Ashok Dalwai. Okay, now let's move on to the news. What is the news? So, here written reply diya to the question about farmers' income in the Rajya Sabha. So, this committee was set up by the Government of India in 2016 under the chairpersonship of Mr. Ashok Dalwai. This is very important committee. 2022 tak to ye kam se kam charcha mein rahegi. Isse related question exam mein kabhi bhi pucha ja sakta hai. Alright, and ये जो कमेटी थी इसने रिकमेंडेशन दिया था दैट देयर आर 7 सोर्सेज ऑफ इनकम ग्रोथ ऑफ द फार्मर्स. फार्मर्स की इनकम ग्रोथ के लिए 7 सोर्सेज हैं एज पर दिस कमेटी, एंड दीज आर द 7 सोर्सेज. इंप्रूवमेंट इन क्रॉप प्रोडक्टिविटी, ऑब्वियसली जब तक क्रॉप की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज नहीं होगी तब तक फार्मर्स की इनकम बढ़ नहीं सकती. इंप्रूवमेंट इन लाइफ स्टॉक प्रोडक्टिविटी, रिसोर्स यूज एफिशिएंसी, जो रिसोर्सेज है फार्मर्स के पास उनकी एफिशिएंसी बढ़नी चाहिए. इंक्रीज इन द क्रॉपिंग इंटेंसिटी, diversification towards high value crops, improvement in real prices received by the farmers and shift from farm to non farm occupation. So yes, 7 sources bataye gaye the by the Ashok Dalwai committee to double the farmers income,
एंड गवर्नमेंट ने क्या क्या किया, वो गवर्नमेंट ने अपने इस रिप्लाई में बताया कि दीज आर द स्टेप्स, दीज आर द स्कीम दैट वी हैव लॉन्च्ड टू डबल द फार्मर्स इनकम। और ये आपके एक तरीके से रिवीजन हो जाएगा, आपने सब कुछ पढ़ा हुआ होगा, जस्ट टेक इट एज अ रिवीजन। सो पीएम किसान स्कीम वी ऑन लो 6000 रुपीज इज प्रोवाइडेड इन थ्री इंस्टॉलमेंट्स ईच ऑफ रुपीज 2000 अंडर पीएम किसान स्कीम। अंडर पीएम किसान मानधन योजना विच इज अ सोशल सिक्योरिटी स्कीम 3000 रुपीज विल बी प्रोवाइडेड टू द फार्मर्स एज पेंशन ऑन अटेनिंग द एज ऑफ 60 इयर्स। पीएम फसल बीमा योजना, पीएम फसल बीमा योजना किस लिए होती है, फॉर प्रोवाइडिंग द क्रॉप इंश्योरेंस। एंड पीएम फसल बीमा योजना से क्या आप मुझे उस स्टेट का नाम बता सकते हैं जिन्होंने पीएम फसल बीमा योजना को रिप्लेस करके एक नई स्कीम लॉन्च करी है रिसेंटली। सो लेट मी टेल यू द नेम ऑफ द स्कीम, मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना। नाउ टेल मी द नेम ऑफ द स्टेट। एमएसपी फॉर ऑल द खरीफ एंड रबी क्रॉप्स अनाउंस किया जाता है बिफोर द सोइंग ऑफ द क्रॉप्स। और बट अभी ये काफी ज्यादा चर्चा में था बिकॉज वो जो तीन बिल्स आए हैं एग्रीकल्चरल रिफॉर्म बिल्स, उनमें जो हमारे फार्मर्स हैं उनको गवर्नमेंट के इंटेंशन पे शक हो रहा है दैट द गवर्नमेंट विल स्टॉप गिविंग द एमएसपी। बट ऐसा नहीं है, गवर्नमेंट ने क्लैरिफिकेशन में बताया है दैट द एमएसपी विल कंटिन्यू। इनफैक्ट जो एपीएमसी है वो भी कंटिन्यू रहेंगे, बस गवर्नमेंट ने यह बोला है कि फार्मर्स कैन सेल देयर प्रोड्यूस व्हेरेवर दे वांट। ओके, एंड द सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम दैट इज फॉर इंप्रूविंग द सॉइल हेल्थ। इसके अलावा पर ड्रॉप मोर क्रॉप इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था ताकि ड्रिप और स्प्रिंकलर जो इरीगेशन होती है उसको प्रमोट किया जाए। परंपरागत कृषि विकास योजना दैट वॉज फॉर प्रमोटिंग द ऑर्गेनिक फार्मिंग। ई नैम, जहां पे किसान जो है अपने जो प्रोड्यूसेस हैं उसको सेल आउट कर सकते हैं, फॉर ट्रेडिंग कर सकते हैं। नेक्स्ट पीएम आशा फॉर इंश्योरिंग रिम्यूनरेटिव प्राइसेस टू द फार्मर्स फॉर देयर प्रोड्यूस। नेक्स्ट इज प्रमोशन ऑफ बी कीपिंग अंडर द मिशन फॉर इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट ऑफ हॉर्टिकल्चर। एंड रिसेंटली एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड लॉन्च किया गया था बाय द गवर्नमेंट, आप सबको याद होगा कितने का, रुपीज 1,00,000 करोड़ का अंडर द आत्मनिर्भर पैकेज इसको लॉन्च किया गया था। ओके, सो गाइज दीज वाज सम स्टेप जो कि गवर्नमेंट द्वारा लिए गए हैं टू डबल द फार्मर्स इनकम। एंड नाउ द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन गाइज इज व्हाट, ऑप्शन सी, अशोक दलवाई। ओके, एंड दैट्स इट फॉर द सेशन टुडे गाइज, आई होप यू लाइक इट। फॉर मोर अपडेट्स डू सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, एंड फॉर मोर सेशंस लाइक दिस डू बाय आवर पेड कोर्सेस ऑफ आरबीआई, सेबी, नाबार्ड एंड यूजीसी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, मिलते हैं कल के सेशन में। गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस।